loves Karachi, why? इसमें संविधान। Sound of Karachi. कलर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है सोहेल अनवर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल एक्सेप्शनल सोहेल। दोस्तों, आज हम आपको चंद ऐसी आवाज़ें सुनाएंगे जो सुकून को बर्बाद कर देती हैं, इंसान के आराम में खलल का बायस बनती हैं। कुछ आवाज़ें तो ऐसी हैं कि खुद ब खुद गुस्सा आ जाए, उर्फ़ आम में कहें तो दिमाग का दही हो जाता है। और अगर खामोशी के लम्हात में ऐसी आवाज़ें कान में पड़ें तो टेम्पर आसमान को छू जाता है। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। माजरत के साथ अगर आपके कानों को आज की वीडियो गिरा गुजरे तो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल एक्सेप्शनल सोहेल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मुसलसल मिलती रहें। बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, सबसे पहले साउंड है डेंटिस्ट ड्रिल। जब हम किसी डेंटिस्ट के पास जाते हैं तो अक्सर वो दांतों की सफाई के लिए ड्रिल इस्तेमाल करता है। उस वक्त दांत की तकलीफ इतनी बुरी नहीं लगती जितना दर्द इस ड्रिल की आवाज़ देती है। अगले जो शोर की आवाज़ है वो है नौमौलूद बच्चे की। नौमौलूद बच्चा अगर रात को सन्नाटे में रोने लग जाए तो सिवाय माँ के सबके लिए नागवार सी बात होती है। अगर आपके घर के कर्बजुवार में कोई कार गैराज या लकड़ी काटने का कारखाना है तो आप इस आवाज़ से ज़रूर मायूस और बेजार होंगे। अगर कोई लड़की कॉकरोच, छिपकली या इस नस्ल की कोई भी चीज़ देखकर चीख मारे तो अच्छे अच्छों के दिल दहल जाते हैं। पूरे बदन में करंट सा दौड़ जाता है अगर क्लासरूम में कोई ब्लैक बोर्ड पर नाखून रगड़े। किसी मीटिंग या किसी खास गुफ्तगू के वक्त रेस्ट वॉच अलार्म बज जाए तो बहुत ही शर्मिंदगी होती है। किसी क्विज प्रोग्राम में या हॉकी, फुटबॉल या इस किस्म के और गेमों में जब बजर बजता है तो बहुत ही गुस्सा आता है। घर का फर्द हो या बाहर का, खर्राटे लेने वाले को कोई पसंद नहीं करता। अगर ऐसा शख्स सफ़र में टकरा जाए तो अल्लाह माफ़ी। रोड पर ड्राइव करते हुए अगर पीछे से सायरन की आवाज़ आ जाए तो खुद ब खुद घबराहट शुरू हो जाती है।
अगर किसी महफिल में हाई क्वालिटी वाला साउंड सिस्टम लगा हो और इक्वलाइजर ऐसी आवाज़ें निकाले तो सच में जान ही निकल जाती है। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो गुज़िश्ता वीडियोस की तरह पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई कर दीजिए। यह आपकी तरफ से हमारे लिए एक तोहफ़ा होगा। तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह आपका हामी और नासिर रहे। आमीन।